अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है सुहेल। आप देख रहे हैं सैक सिस्टम्स, जहाँ पे मिलती है आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट्स। जैसे कि आज आप देख पाओगे कि इस बिल्ड के अंदर जो हम यूज़ कर रहे हैं कंपोनेंट्स, जो कि आता है एक 30,000 के आसपास का बिल्ड है। बेसिक बजट गेमिंग बोल सकते हैं आप इसको, जिसमें आप अपने GTA 5 हो सकता है या वॉलोरेंट हो सकता है, ऐसे छोटे मोटे गेम्स जो आपके बच्चों को रिक्वायर्ड है खेलने के लिए, या आप कुछ बेसिक वर्क करना चाहते हैं तो वो आप इसके अंदर पीसी के अंदर आराम से कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कि इसमें कंपोनेंट्स हम क्या क्या यूज़ कर रहे हैं और बिल्ड देखेंगे। एंड उसके बाद में थोड़ा सा बेंचमार्क वगैरह एक दो जैसे GTA 5 वगैरह गेम्स है अवेलेबल है, वो मैं आपको प्ले करके इसके अंदर बेंचमार्क दिखा दूंगा कि वो किस तरीके से चलता है इसके अंदर। देखते हैं कंपोनेंट्स हम इसमें क्या क्या यूज़ कर रहे हैं एंड देन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो आप लाइक बटन क्लिक कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आप और कौन सी वीडियोस देखना चाहते हैं। ऐसी कंप्यूटर रिलेटेड, सीसीटीवी रिलेटेड या टेक्निकल वीडियोस हम बनाते रहते हैं। अगर आप कुछ चाहते हैं कि हम कोई ऐसे वीडियोस बनाएं तो आप हमें नीचे कमेंट करके बताएं, और आप और कौन से बिल्ड्स देखना चाहते हैं हम कोशिश करेंगे वो वीडियोस भी आपको जल्द से जल्द पे ला के देने की। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलें। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, ये बिल्ड के अंदर हम यूज़ करने जा रहे हैं इंटेल की तरफ से आने वाला कोर i3 10 जनरेशन, जो कि ऑनबोर्ड ग्राफिक्स वाला ये है, जिसके अंदर आपको डेडिकेटेड ग्राफिक्स लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके अगर बेस फ्रिक्वेंसीज़ की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको मिल जाता है 3.6 गीगाहर्ट्ज़ का बेस फ्रिक्वेंसी। मदरबोर्ड के लिए यहाँ पे हम लोग यूज़ कर रहे हैं गीगाबाइट की तरफ से आने वाला H410MHV2 करके मॉडल आता है, जिसके अंदर HDMI पोर्ट अवेलेबल है। अगर रैम की बात करें तो रैम आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे हमने गीगाबाइट का रैम यूज़ किया है, 2666 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी, बहुत अच्छा रैम है। हीटसिंक के साथ में आता है। एंट्री लेवल अगर प्राइसिंग की अगर हम बात करें तो इस प्राइसिंग के अंदर हीटसिंक के साथ में आपको या तो किंगस्टन के फ्यूरी या ये मिल जाता था। गीगाबाइट का रैम बहुत अच्छा ड्यूरेबिलिटी के साथ में आता है। साथ में यहाँ पे हम लोग यूज़ कर रहे हैं SSD के तौर पे 250 GB की कलरफुल, जो कि एक बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे देती है आपके सिस्टम को बूस्ट करने के लिए। बाकी यहाँ पे स्टोरेज के लिए हम लोग 1 TB हार्ड डिस्क वगैरह का यहाँ पे यूज़ नहीं कर रहे हैं, मतलब जो भी हार्ड डिस्क आती है स्टोरेज के लिए, क्योंकि उनको उतना रिक्वायरमेंट नहीं था। बाकी कूलर के तौर पे यहाँ पे हाँ, उन्हें एक्चुअली ये जो कैस हम लोग यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे, वो केस के अंदर आपको फैंस वगैरह नहीं दिखाई देते हैं, क्योंकि ये एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से आने वाला 100 TG है। लेकिन यहाँ पे आपको ट्रांसपेरेंट ग्लास मिल जाता है, टफ एंड ग्लास मिल जा रहा है। यहाँ पे जो कि कूलर i3 प्रोसेसर को कूल करने के लिए यहाँ पे जो स्टॉक कूलर है वो यूज़ ना करके हम लोग यहाँ पे एक ये एयर कूलर यूज़ करेंगे, जो कि थर्मलटेक की तरफ से आने वाला UX100 मॉडल नंबर है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिल्ड और देखते हैं कि किस तरीके से ये बिल्ड होता है रेडी, और कुछ गेम्स इंस्टॉल करेंगे एंड आपको देंगे थोड़ा सा रिव्यू। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है या अगर आपको ऐसी बिल्ड बनाने चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम लोग ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी प्रोवाइड करते हैं। वेबसाइट्स जल्दी ही आने वाली है हमारी, तो आप उसको भी देख सकते हैं। आने वाले अगले वीडियोस के अंदर आपको वेबसाइट्स की डिटेल्स भी मिल जाएगी। यहाँ पे प्राइसिंग्स वगैरह भी मैं आपको यहाँ पे शेयर लिंक्स भी दे दूँगा, जहाँ से आप जाके अगर अमेज़न से परचेस करना चाहते हैं ये सब कंपोनेंट तो आप परचेस कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं बिल्ड और देखते हैं किस तरीके से ये बिल्ड बन के रेडी होता है।
सो गाइस, जैसे कि देख पा रहे हो, पीसी हो गया है असेंबल्ड, पूरा रेडी है। यहाँ पे दो फैन लगा सकते हैं 120 के, और फ्रंट में आप फैन लगा सकते हैं जो कि एक ट्रांसपेरेंट फाइबर पैनल है। वहाँ पे आप दो फैन या तीन फैन जो भी आप लगाना चाहें वो लगा सकते हैं, जिससे एक अच्छा इन्हेंस लुक, बहुत अच्छा इन्हेंस हो जाता है। फिर यहाँ पे टफन ग्लास मिल जाता है। प्लास्टिक हमने अपने क्लाइंट के लिए छोड़ दिया है कि वो इसको रिमूव करे। तो आप इसी को देख लीजिए। अगर हो सकेगा तो मैं विदाउट प्लास्टिक वीडियो भी अपलोड करूँगा, ऐड कर दूँगा इसी के अंदर। ठीक। सो अगर अभी तक आपने ये वीडियो पे कंटिन्यू है तो जाके वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो सब्सक्राइब नहीं किए हैं, फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा ये वीडियो।